बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ज़मानु मुख्तियार, मेरा नाम मुख्तियार है। मैं पेशावर का रहने वाला हूँ। इधर रवात में वापडा का मुलाजिम हूँ। मैंने फौजी फाउंडेशन से इलाज बहुत ज़्यादा कराया, उसने ऑपरेशन लिखा हुआ है। आखिरकार मैं CPT में आया हूँ आमिर शहजाद के पास। इसने मेरा इलाज कराया, तकरीबन 80% मेरा बेहतरी आई है। इंशाल्लाह आपको जिस भी चीज़ आपका इलाज करवाना चाहता है तो CPT में मुझे आमिर शहजाद, ये फिर बदाई मोड़ पे कायनात अड्डे के सामने इसका क्लिनिक है। सब अपील है, आपको दरख्वास्त है, इंशाल्लाह इसको आए आप इलाज करवाएं।